हेलो दोस्तों। आज हम बनाएंगे इस माचिस के बॉक्स से एक जीप कार। तो चलिए शुरू करते हैं। जो उसके लिए चाहिए होगा हमें ग्लू, माचिस की बॉक्स, कैंची। चलो अब वही कार बनाना शुरू करते हैं।
चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।